मॉम एंड डैड की 25th वेडिंग एनिवर्सरी है एंड दिस इज व्हाट आई फाइनली डिसाइडेड टू डू। लक्ष्मी आती है तो मना नहीं करना है। Hi, welcome to Mom and Dad's 25th anniversary celebration ka starting 5th February. I hope I'm not getting the date wrong. Mama will be super upset. I don't think Dad ko zyada farak padega. At first wanted to give them a trip to Maldives, par wo nahi ho paya because like the stay went totally out of my budget. So then I've decided to give Mom a brand new iPhone 12 because all her life Mama ne sirf second hand phone use kare. If Dad used to buy a new phone, to Dad ka purana phone mujhe milta tha aur mera purana phone Mom को मिलता था। तो वो ही साइकिल से मम्मा ने कभी नया फोन यूज नहीं किया है एंड शी लव्स क्लिकिंग फोटोज। शी क्लिक्स अमेजिंग फोटोज मोर देन फोन विद अ रियली गुड कैमरा। आई वांट हर टू एक्सपीरियंस द लग्जरी ऑफ अ न्यू फोन बिकॉज शी डिजर्व्स इट। तो मम्मा के लिए वो गिफ्ट सोचा है एंड एयरपॉड्स ऑफ कोर्स बिकॉज इतना फोन कॉल होता है ना मम्मा का कि आई हेट इट व्हेन शी हैज टू होल्ड द फोन एंड शी इज सिटिंग ऑन द सोफा। आई वांट हर टू बी एबल टू डू अदर थिंग्स व्हेन शी वांट्स टू एंड डैड। सो डैड को मुझे गिफ्ट करना है रोलेक्स वॉच एंड रोलेक्स इज यूजुअली 5, 10, 15 lakhs। बट मैंने ऑनलाइन एक आर्टिकल देखा है व्हिच सेज दैट देयर इज वन वॉच विच स्टार्ट्स एट 76,000। आई थिंक दिस आर्टिकल विल मोस्टली बी फेक बट आई एम होपिंग दैट इट विल बी रियल। तो दोनों के लिए मैंने मैक्स 1-1 lakh का बजट सेव कर पाई हूँ बेसिकली। अभी हम जा रहे हैं लंच पे एंड डैड का बस अभी कैंसिल हुआ बिकॉज ही हैज एन अर्जेंट मीटिंग दैट ही कांट स्किप। इट्स जस्ट मॉम एंड मी नाउ। फॉर दैट आई एम अबाउट टू गेट रेडी। आज मेरे को बिल्कुल मेकअप करने का मन नहीं है। आई लिटरली जस्ट डिड माई स्किन केयर मॉइस्चराइजर और लिप बाम। That's what we look like. मैं लेंस भी नहीं पहनने वाली आज। I just want to have a really good time. That was the agenda of today. However, I am going to do my hair because look at it. It's 3-day-old hair. इतना चंपू हो गया है। I think हल्का हल्का सा dandruff भी है। So to do my hair, I'm going to take the support of my long-term friend, which is L'Oreal Paris Extraordinary Oil Serum. So I think it's easily been 4 to 5 months that I've been using this, and I'm a fan of this product because it's proven to be very good for my hair. Like it's been nourishing. It's been improving the condition of my hair. Especially by reducing damage and helping the split ends. Like overall hair condition better hota hai. I'm going to show you a before and after. See, first I'm doing my left side only to show you the before and after effect. So when you twist it to the right, aisa click aawaz aata hai. Listen, that means it's locked. So when you do it to the left, that's when it'll come out. So it's actually a combination of 6 rare flower oils as ingredients, which is lotus, tiara, rose, flax, chamomile and sunflower. And that's why it makes our hair healthier and manageable. So the serum also protects the hair from heat damage up to 230 degrees Celsius. And for straight hair, it protects them for longer from frizz, humidity and flyaways. So that's why I'm going to quickly do a blow dry. This side all done. So I had to like bring you in front of the window to show you the true actual before and after. This is the before. Like I have not used anything on this side of my hair. This is my natural 3-day-old hair right now. And this side is the after. I don't know कि कितना evidently दिख रहा है but see my fingers like have difficulty in going through this right now. Chuggu chuggu can you see? And here there is no chuggu chuggu. See. बस ये साइड करके we will leave. Going to make a quick hairstyle because I don't want hair in my face today. We are going to be driving for a long time. अभी हम लोग निकल चुके हैं लंच करने के लिए। आने के पहले 100 बॉलीवुड गाने डाउनलोड कर दिए हमने फोन में। सुनते सुनते जाएंगे मस्त। क्या हुआ कि one bike person ने बहुत बुरी तरह कट मारा और कट मारने के बाद उसका बाइक हमारे गाड़ी के आगे आगे बंद हो गया। आई डिडंट वांट टू शाउट अदरवाइज आई वुड हैव टोल्ड हिम कि भाई ऐसे कट क्यों मारते हो। इफ समवन डज समथिंग लाइक दिस गुस्सा आता है और मैं बोलती हूँ कि ऐसे कट नहीं मारने का, ऐसे ही नहीं करने का। थोड़ा डैड पे गई उस मैटर में। कैसा लग रहा है? आपका फेवरेट डेजर्ट है? बहुत अच्छा लग रहा है। ये डेजर्ट मैंने हमेशा थोड़ा सा लालची ग्रीडी हो जाती है। आई डोंट वांट टू शेयर विद एनीवन। ये ना बड़ा जिगली सा है। इट्स लाइक अ जेली। हाँ। ओह। ये यू लंच वंच हो गया एंड इट वाज सो गुड। आई थिंक
प्रॉपरली आराम से बैठने शायद महीनों बाद गए थे यार. हमने डैड को बहुत ज्यादा मिस करा है. बट ऑन द ट्रिप दैट वी गो ना, डैड के ज्यादा फोटोज खींचूंगी. आई मेक इट अप फॉर लाइक मिसिंग हिम सो मच ऑन द ट्रिप दैट वी गोइंग ऑन. बट आई एम जस्ट क्विकली थिंकिंग ऑफ रीटचिंग माई हेयर मे बी बिकॉज आई हैव टू गो टू रोलेक्स का शोरूम और ये सब. तो आई डोंट नो कि मुझे घर जाने मिलेगा कि नहीं इसके पहले, क्योंकि बहुत काम बाकी है बिफोर आई कैन हेड आउट टू गेट दैट गिफ्ट. कैरिंग द छोटू सीरम बॉटल दैट लॉरियल हैज रिसेंटली लॉन्च्ड, सो इट्स वेरी गुड फॉर ट्रैवल पर्पस एंड ऑल. आई वांट टू टेक इट ऑन अ ट्रिप आल्सो, बट आई वांट टू शो यू कि दिस इज लाइक द न्यू एडिशन टू माय बैग. बिफोर वी डू व्हाट्स इन माय बैग, थोड़े थोड़े से स्नीक पीक्स तो बनते हैं. लेट्स फिनिश द वर्क एंड नाउ आई सी यू व्हेन यू आर ऑन द वे टू गेट द प्रेजेंट्स. आई हैव टू रश, थैंक्स टू कुमार, ही इज कमिंग विद मी सो दैट आई डोंट मेक अ वियर्ड डिसीजन. आई एम जस्ट टेकिंग मेरे कैमरा का बैटरी. आई वांट टू शो यू माय आउटफिट. आई एम एक्चुअली सुपर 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 एक्साइटेड. मेरा रूम बहुत ज्यादा मेस्ड है. दिस इज द आउटफिट: ब्लैक लेगिंग्स, शूज, पिंक गंजी, डेनिम जैकेट. लेट्स रश. इंपेशेंटली वेटिंग फॉर द लिफ्ट. सो ऑल दैट आई हैव टेकन इज द वॉलेट, मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, कैमरा का एक्स्ट्रा बैटरी, मास्क, खराबी करके, दैट्स इट. ओवर द मास्क. रियली रियली सैड न्यूज के जो आर्टिकल को मैं फॉलो करके जा रही थी जिसने बोला था कि 72K में आ जाएगा वो वॉच, वो फेक है. द स्टार्टिंग रेंज वॉज 4.75 लाख. नहीं अफोर्ड कर सकती, सो आई एम स्टिल थिंकिंग के डैड को क्या गिफ्ट करना है अभी. लॉट्स ऑफ थिंग्स आई हैव टू शेयर. मैंने सोचा कि बॉक्स के अंदर बॉक्स के अंदर बॉक्स, तो टिपिकल वो करता है. टुडे इज वन मोमेंट वेर आई वॉज लाइक, भाई बैग में इतना सारा सामान है कि कोई मेरा बैग चोरी करने की कोशिश ना करे. फाइनली लेट मी शो यू व्हाट आई गॉट. टू सपनास ऑफ दैट थ्री थे. एक था 3 BHK वाला घर विद अ बालकनी जो पूरा हो गया, दूसरा है मर्सिडीज एंड तीसरा है रोलेक्स. तो बोथ मर्सिडीज एंड रोलेक्स नॉट ऑन अ बजट टुडे, बट आई होप वी कैन फुलफिल दैट ड्रीम इन अ फ्यू ईयर्स टू कम. व्हाट आई हैव बॉट एज प्रेजेंट्स, सो मॉम के लिए ही बॉट द iPhone 12 इन ग्रीन कलर, बिकॉज आई थिंक ये कलर मम्मी को बहुत ज्यादा पसंद आएगा. एंड वी बॉट 1 AirPods फॉर मम्मा, 1 AirPods फॉर पप्पा. नेवर एवर इन माई लाइफ आई थॉट के इतना मैं ले पाऊंगी एक टाइम पे. दिस इज अ पिंच मी मोमेंट कि क्या हो रहा है. वी हैड टू बाय अ न्यू अडैप्टर बिकॉज ये फोन्स में अब अडैप्टर और ईयरफोन्स दोनों भी नहीं आते. बट डैड के लिए होम पॉड लेने वाली थी विच इज लाइक एलेक्सा. वहाँ रिमाइंडेड मी दैट हाउ आई डोंट लाइक इट एनी विच वेज वेन ही स्पेंड्स टाइम विद इलेक्ट्रॉनिक्स. सो ही इज लाइक, व्हाई यू एनकरेजिंग हिम फॉर समथिंग दैट यू डोंट लाइक. सो ही सेड, गिव हिम ऑफ समथिंग more value. Keep a chef in the house so that his lifestyle becomes better. Like he can get more variety of food because mom bhi to working hai na, mom bhi to yoga mein kafi busy rehti hai. I'm thinking on those lines. Let's see how many spare boxes we have jiske andar apan dal ke ye kar sakte hain. To ye India ka box hai, to main mummy ka isme dalungi because she'll think ye kapda hai, hai na. I'll take this box. Main I'll put the phone. Aa gaya. And idhar loose AirPods rakh dete hain, theek hai. So now I put India wala box, bade brown box mein. अभी कमिंग टू डैड्स, दिस इज अ छोटूएस्ट बॉक्स आई हैव. डैड का इसमें डाल देती हूँ. दिस इज द नेक्स्ट बिग बॉक्स. फिर ये डन, तो लेट्स टेक इट टू देम. पहले डैड का दूंगी बिकॉज डैड विल जस्ट बी लाइक क्यों दिया. एंड देन मॉम का एक्सपेक्टेशन भी वही लेवल पे रहेगा कि हाँ ऐसा ही कुछ होगा. ये दोनों बॉक्सेस जो मैं नीचे ले जाऊंगी ना, उसका जस्टिफिकेशन मैं दूंगी कि कुछ वीडियो शूट का काम है, इसके लिए मैं नीचे लेके आ रही हूँ. आई हैव ऑल माई बहानाज रेडी. कुमार इज ऑल्सो ऑनेस्ट ओनली बिकॉज आज बहुत ही अच्छा खाना बना. एवरी टाइम दिस गुड फूड एट हिज प्लेस, आई गो टू हिज प्लेस. एवरी टाइम दिस गुड फूड एट माई प्लेस, देन कुमार एंड मानी कम टू माई प्लेस एंड वाइस वर्सा. काफी टाइम मैं लास्ट मोमेंट बैकआउट कर देती हूँ घर से एंड देन अपसेट्स मॉम, बट दैट्स द ड्रिल. आप इतना टेंशन में क्यों आ गए कि कुछ हो गया? किस चीज का टेंशन? अभी मैंने बिठाया तो ऐसा क्यों बोला कि क्या हो गया? अरे अचानक ऐसा अचानक बैठा है तो क्या करना है? ये है आपके लिए 50 इयर्स ऑफ सेलिब्रेशन स्कीम. डब्बे के डब्बे का मैंने बोला था ना पापा भड़केंगे. नहीं वापरी नहीं सकता. हाँ तो पूरा रिटर्न ना दिए. अरे ठीक है, व्हेन यू हैव वर्क फ्रॉम होम ने आके जमे वक्त लोग कॉल में हैरान करे ना, तड़े रहे एनिवर्सरी. दिस इज फॉर यू. आई विल एक्सेप्ट. बहुत अच्छी लगती है. इसको चेंज नहीं. आई एम सीरियसली यूज. मेरा बॉक्स इन द बॉक्स नहीं है ना, मेरे पास ऑलरेडी है. अरे तू पागल है क्यों चिल्ला? आई डोंट नो आईफोन कहो आए मके तो की खबर ना के लॉटरी लगाएगी पर ये मम्मी के लिए. सो मच यस आई लाइक. मुझे नहीं पता है मैं कोई भी फोन मैं यूज एक्स करती हूं. फोन को उठाना, बात करना और रख देना. हां YouTube देखते हो? मेरे को पता है कितना YouTube देखते हो. iPhone 12 हां तो ये मेरा नहीं, ये मम्मी के लिए. तो मेरे को पता था, ये अपने प्रेडिक्ट किया था. मैंने एक्सपेक्ट किया था कि समथिंग इंडिया का बॉक्स है, कपड़े रहेंगे. मेरे को लगा इतना. हां 12 है.
वो मैं देखूंगी मेरा गिफ्ट। कलर भी बहुत प्यारा है, बोला ना मम्मी को कलर पसंद आएगा, बहुत अच्छा कलर है। अंडी देखना तो पैसा, खोल डराओ मत मेरे को ऐसे, बहुत अच्छा है अंडी। कलर चॉइस ले गए, कैसा लगा आप लोगों को मेरा गिफ्ट? कैसा लगा 8 से 0 12? वो मेरे को नहीं पता चलता है, खुद को अपडेट करना इसको अच्छा नहीं लगता। आंटी चालू कीजिए ना, आंटी साथ में स्टार्ट कर दे। वो आंटी का दूसरा फोन है ना, फटाफट आंसर हो जाएगा अभी कभी। एक सेकंड, तूने पापा को बता पापा के लिए मैं किधर गई थी? रोलेक्स गए थे आपके लिए वॉच लेने, बट एक्चुअली वॉच थोड़ा सा आउट ऑफ बजट हुआ। We'll be buying it in some time. मेरे लोन खत्म करने में हेल्प करो ना। अंकल को एक्चुअली एले को गिफ्ट करना था रोलेक्स। अच्छा। और आपको गिफ्ट करना था नया मॉडल लेटेस्ट, क्योंकि आप हमेशा पुराना वाला फोन यूज करते हो, तो बोले कि नहीं आपके बारे में नया फोन ही आंटी को दूंगी। कैसा लगा? एक्चुअली अ फ्यू डेज लेटर, एंड जब भी पूरा सरप्राइज करा था तभी मम्मी का रिएक्शन मिल ही नहीं पाया, बिकॉज शी डिडंट अंडरस्टैंड क्या हो रहा था एंड व्हाट्स द इंपॉर्टेंस एंड सिग्निफिकेंस ऑफ द गिफ्ट। अब आपका चेंज्ड ओपिनियन या फाइनल ओपिनियन क्या बताना चाहेंगे? आईफोन यूज करने में बहुत ही खुशी हो रही है, बहुत स्मूथ है, वेरी वेरी हैप्पी। एंड सेकंड थिंग एयरपोर्ट्स, दिस इज रियली लाइफ चेंजिंग है। आप जो भी करना चाहते हो, आप फ्री हो, मुझे कुछ भी काम नहीं करना है, देन ऑल्सो मैं रिलैक्स से बैठ सकती हूँ। और एक चीज, हेली ने मुझे एक सीरम गिफ्ट किया है बालों के लिए, जिसको मैं यूज कर रही हूँ और बहुत बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। जैसे कि आपको पता है कि मैंने भी अभी एक्चुअली फ्रेशली हेयर कट किए है, हम लोग में फायर हेयर कट होते हैं, सो हमारे बाल ज्यादा रफ हो जाते हैं, वो सीरम से बालों में वही सॉफ्टनेस और उसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा है। I gifted her the same L'Oreal Paris Extraordinary Oil Serum. I have one more bottle here with me. So we're going on a trip, actually a family trip. Please don't think I love my mom more and my dad less, क्योंकि उनको सिर्फ एयरपोर्ट्स दिए और मम्मी को एयरपोर्ट्स और फोन दिए और लंच पे भी नहीं थे। We have something else in mind for him, जो आपको थोड़े महीने बाद पता चलेगा। उनका जो अभी गिफ्ट था रोलेक्स, वो बजट में नहीं बैठा इसलिए, बट इन ऑनर ऑफ दैट 25th एनिवर्सरी हम जा रहे हैं एक बहुत कूल ट्रिप पे, इसलिए of gifting her also the travel size, ki she can take it with her and I'll also use from it. And for the anniversary only, I want to do a little heartfelt giveaway. You can also win the new packaging of the Extraordinary Oil Serum. All you have to do is like this video, subscribe to the channel and comment down below ki if you use the serum, then what did you like about it and why do you like it? Then I'll choose a winner and I'll declare it. Do make sure to mention your Instagram handle or your email ID, whatever is comfortable, so that we can reach out to you. If you enjoyed watching this video and if you enjoyed seeing my dad scold me and get mom super happy, then do give it a thumbs up and subscribe to our channel. And if you did not enjoy watching this video, then that's give it a thumbs down. And we will see you in a brand new video very, very soon. Until then, goodbye.